गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आई एम जयदीप मिश्रा एंड आई एम गोइंग टू टेक योर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कोड इज़ 160905। सो हियर वी कैन कोर्स कंटेंट। नाउ द फर्स्ट टॉपिक इज एरर्स इन मेजरमेंट। सो इन दिस चैप्टर वी कैन लर्न अबाउट डे वॉट इज मेजरमेंट फर्स्ट ऑफ ऑल, and secondly we can know about the errors, different types of errors. So in this topic we can learn about classification of errors like gross error, systematic error, random error and their remedies. Secondly we can learn statistical analysis applied for the purpose of quality control, concept of probability errors, accuracy, precision index, limiting index, errors, class of accuracy, and the last topic in this topic is introduction of use of international standard specifications in measurement work. The second topic is AC bridges. So we can learn about basic introduction of AC bridges. What is AC bridges? Why we are using AC bridges in this power system, and why we need AC bridges. So we can learn about the AC bridges introduction, and also we can learn the concept of inductance, mutual inductance and capacitance, loss angles and quality factor of the AC bridges, general equation for AC bridges, bridge balance, general form of and bridges, which sources are used in bridges, and also we can learn about the detectors. Now another topic in the AC bridges is measurement of self inductance with the using of Maxwell bridge, Hayes bridge, Anderson bridge and Ohm's bridge. Okay, so we can also learn about the measurement of capacitance by using of Tsentis bridge and Skerring bridge. And another topic is measurement of mutual inductance, Heaviside by the using of Heaviside mutual inductance bridge, Campbell bridge, Carey Foster bridge. And we can also learn about the frequency. So how can we measure the frequency in the system? Using the Wien's bridge and universal impedance bridge. So we can also learn the principle and working of digital LCR meter, source of error in bridges measurement and their minimization. So now the third topic is measurement of resistance. So we can learn about the classification of resistance, measurement of flow resistance. So classification resistance is further three parts: low resistance, medium resistance and high resistance. So how can we measure the low resistance, medium resistance and high resistance? So we can learn the Kelvin's double bridge method for the low resistance method, means measurement of low resistance. Medium resistance measurement, we can use the voltage ammeter method, substitution method, Wheaton bridge method. And high resistance measurement के लिए हम डिफ़िकल्टीज हाई रेजिस्टेंस के लिए हम पढ़ेंगे डायरेक्ट डिफ्लेक्शन मेथड, लॉस ऑफ चार्ज मेथड, मेगर, ओम मीटर एंड मेजरमेंट ऑफ सरफेस रेजिस्टिविटी एंड अर्थ रेजिस्टेंस। हियर मेगर एंड अर्थ रेजिस्टेंस आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक। सो वी कैन लर्न डीपली हाउ टू मेगरिंग एनी ऑब्जेक्ट, एनी मशीन, and what is earth resistance and how it can be measured by using the different types of experiment. So we can learn in the third topic, measurement of resistance. Now the fourth topic is instrument transformers. So instrument transformer are classified into two parts, CT and PT. Here CT means current transformer and PT means potential transformer. So we can learn about the construction of current transformer,
its angle ratio, phase angle error. So how can we determine the ratio and phase angle error? So we can learn in this section effect of change in burden and power factor on the ratio and phase angle of cities. We can also learn about this topic and while we are using city in the power system, so what is the precautions we can take? This also we'll learn in this topic. City testing requirement as per the international standard, construction of potential transformer. We can also learn about the determination of ratio and phase angle errors of PT, effect of change in burden and burden power factor on the ratio and the phase angle of PT. We will also learn the comparison method of testing of PT. So what is the testing requirement? Why we are test on a PT, and which equipment is used for testing the PT? As per the international standard, we can also know about in the instrument transformer topic, and we can get some basic knowledge, basic idea about the knee point voltage and accuracy class. Now the fifth topic is magnetic measurement. So in this topic we can learn about the flux meter, its construction, operation and use of shunt with flux meter, and measurement of flux density, magnetic force, magnetic potentiometer. Okay, so now in this topic, two main topics: testing of ring specimen and testing of bar specimen. Ring specimen and bar specimen testing is also we can use in power system. So this topic is very, very much important for every electrical engineer. Okay, and the other important topic is BH curve. So we can get deeply knowledge about the BH curve in the magnetic measurement topic. Okay, now the sixth topic is location of cable fault. So it is also a very important topic. When the power is come from the power station to your home by using the cable, sometimes cables are underground and some faults occurred in the cable also. So how can we locate where the fault is occur, or how much fault is occur, and which type of fault? Faults means here is we can say the line to ground fault, line to double line to ground fault, and line to line fault. So we can use the different type of test like Blavier test, earth loop test, voltage drop test, Murray loop test, Varley loop test, and open circuit test for the fault in cable. Okay, so we can learn the different types of test in the cable fault location. Now the last topic is wave analyzer and harmonic distortion. So we can get some basic knowledge what is the wave analyzer and what is harmonic distortion in the system. We can learn in this topic by the using of basic wave analyzer, frequency selective wave analyzer, heterodyne wave analyzer, harmonic distortion analyzer, and also we can get some knowledge about total harmonic distortion. What is total harmonic distortion? Why it is occurred in system, and what is the action to be taken to overcome this type of distortion? We can also learn in this topic. Now we can also learn the intermodulation distortion, transient intermodulation distortion, spectrum analyzer. We can also learn about the signal conditioning.
Now the question is, what is signal conditioning? Here are some signals like a wave, means sine wave, cosine wave, sawtooth wave, square wave, triangle wave. Here we can use the sine wave, and some distortion occurred in the system due to some reasons. So how can we overcome to this situation? So we can use the term signal conditioning. So here we can learn the basic introduction, and the basic inst also we can learn the about basic instrumentation amplifier, application of instrumentation of amplifier, chopped and modulated DC amplifier, and some modulars. Okay, now here today we can take the first chapter, means first topic, errors in measurement. So first of all, we know about what is measurement and what is errors. Okay, now jump on to the PPT. So here chapter 1 and topic 1 is errors in measurement. So first question is, first of all, sir, what is measurement? First question is, what is measurement? Okay, now so what is measurement? We can use the highlighter. So now what is measurement? Measurement is the foundation for all experimental science. Okay, so measurement is foundation of every experimental science. Means experimental science का मतलब क्या है? एक्सपेरिमेंटल साइंस का मतलब यहाँ पे है कि आप यदि कुछ भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं साइंस में, विदाउट मेजरमेंट वो पॉसिबल नहीं है. ओके, सो मेजरमेंट. नाउ अनदर क्वेश्चन, सर मेजरमेंट हो रहा है तो उसका कुछ पैरामीटर्स भी होगा, कुछ कॉमन पैरामीटर्स इंटरनेशनली प्रूव्ड होंगे कि हाँ हमें यही कंपैरिजन करनी है कि मेजरमेंट अगर हम कर रहे हैं तो हम किस के सापेक्ष में हम मेजरमेंट कर रहे हैं. सो द मेजरमेंट ऑफ अमाउंट इज बेस्ड ऑन सम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड विच आर कंप्लीटली एक्यूरेट कंपेयर्ड विथ अदर्स. मीन्स देर आर सम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड विच इज डिसाइडेड प्रीवियसली. सो वी कैन यूज दैट इंटरनेशनल स्टैंडर्ड फॉर अवर मेजरमेंट एंड फॉर अवर कंपेरिजन. सो हेयर वी कैन यूज सम एग्जाम्पल्स लाइक वेजिटेबल वेंडर्स. सो वेजिटेबल्स वेंडर्स आर मेजरमेंट बाय टेकिंग कंपेयरिंग एन अननोन अमाउंट ऑफ वेट विथ अ नोन अमाउंट. इसका मतलब क्या है? आइए थोड़ा इसका मतलब भी जान लेते हैं. अगर आपके थोड़ा एग्जांपल ले लेते हैं, समझिए कि आपके यहाँ पे कोई सब्जी बेचने वाला आया. सब्जी बेचने वाला आया, अब सब्जी बेचने वाला जो आया वो आपको सब्जी किस हिसाब से, किस बेसिस पे आपको वजन करके देगा. तो उसके पास कुछ इंटरनेशनली स्टैंडर्ड वजन होते हैं जो हर जगह ही आप अवेलेबल होते हैं. मीन्स उसको कोई गलत साबित नहीं कर सकता कि ना ये गलत नहीं है ऐसा. ओके, तो वेट जो होता है वो वेट वो एक तरफ रखता है और दूसरी तरफ आपका वजन के लिए आपकी कोई भी सब्जी तोलता है. तो वो जो तोल हुआ, तोल मीन्स यहाँ पे तोल का मतलब क्या है कि कंपैरिजन करना. तोल का मतलब वो कंपैरिजन करता है कोई भी नोन वेट जो इंटरनेशनली स्टैंडर्ड प्रूफ हो
उसका और अननोन वेट का दोनों का कंपैरिजन करता है और मेजरमेंट करता है कि हाँ आपको जो सब्जी दी गई है वो ठीक इसी वजन की है। ओके सो मेजरमेंट के बारे में जानकारी हम मिल गई। ओके नाउ मेजरमेंट करते करते हम थोड़ा एक स्टेप आगे जाते हैं। मेजरमेंट करते करते हम कुछ भी कभी भी कुछ भी कोई भी अनसर्टेनिटी हो सकती है। अनसर्टेनिटी का मतलब यहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो जो अनसर्टेनिटी है उसी को हम एरर के तौर पे जानते हैं। ओके आइए तो एरर के बारे में थोड़ा ब्रीफली जानकारी ले लेते हैं कि क्या है एरर। सो एन एरर में बी डिफाइंड एज द डिफरेंस बिटवीन द मेजर्ड वैल्यू एंड द एक्चुअल वैल्यू। ओके तो एरर क्या है? जो हम मेजर्ड वैल्यू मीन्स हम किसी के सापेक्ष में हम किसी चीज का वैल्यू हम मेजर कर रहे हैं उसका और एक्चुअल जो वैल्यू है उसके बीच में जो डिफरेंस है उसी को हम एरर कहते हैं। ओके जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम लेते हैं कि आईए के दो ऑपरेटर हैं, एक ही डिवाइस पर दोनों काम कर रहे हैं, एक ही इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं मेजरमेंट के लिए। अब ऐसा जरूरी नहीं है कि दोनों के रीडिंग्स जो रिजल्ट आया है वो सेम हो, वो डिफरेंट हो सकते हैं। तो जो ये डिफरेंट रिजल्ट आए और जो जो डिफरेंट रिजल्ट आए और रिजल्ट के बीच बीच का जो डिफरेंस है मेजरमेंट में जो रेफर्ड हुआ उसी को हम एरर कहते हैं। ओके सर समझ में नहीं आया, सर एक और एग्जाम्पल आइए तो यहाँ देख लेते हैं। ये देखिए दिख रहा है आपको, एक मिनट, ये देखिए यहाँ पे कोई एक स्टूडेंट है। ओके वो किसी मीटर में रीडिंग ले रहा है। अब वो स्टूडेंट मीटर के जो पॉइंटर है उसके लेफ्ट साइड है, उसकी आंखें वहां से वो पॉइंटर का पॉइंट देख रहा है। तो उसे जो दिख रहा है, उसे जो रीडिंग दिख रहा है वो उसे यहाँ दिख रहा है, मीन्स 214 ना 240, 251 और 249 के आसपास उसे दिख रहा है। लेकिन यहाँ देखिए, यहाँ पे वो राइट साइड से देख रहा है, उसे पॉइंटर दिख रहा है यहाँ पे। ओके तो उसका जो रीडिंग है वो आ रहा है 249.5 वोल्ट, जो कि गलत है। अब कोई तीसरा स्टूडेंट आ रहा है, तीसरा स्टूडेंट जो पॉइंटर का जो दिशा है मीन्स पॉइंटर जहाँ पे है उसकी सीध में अपनी आंख रख के आपका रीडिंग ले रहा है, तो उसका रीडिंग एकदम करेक्ट आ रहा है। तो ये जो पहले दो स्टूडेंट थे उनके जो डिफरेंट मेजर्ड वैल्यू में जो डिफरेंस आया उसी डिफरेंस को हम एरर कहते हैं। ओके नाउ द टाइप्स ऑफ एन एरर, देर आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एरर, हियर वी कैन डिवाइड इन टू मेनली थ्री पार्ट, ग्रॉस एरर, सिस्टमेटिक एरर एंड रैंडम एरर। ओके सिस्टमेटिक एरर इज फर्दरली डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स, इंस्ट्रूमेंटल एरर, एनवायरमेंटल एरर एंड ऑब्जर्वेशनल एरर। ओके सो वी कैन लर्न ब्रीफली अबाउट दिस एरर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन टेक द ग्रॉस एरर, सो वी कैन टेक सम नॉलेज अबाउट ग्रॉस एरर, व्हाट इज ग्रॉस एरर, व्हाई इट इज अकर्ड इन अवर सिस्टम एंड व्हाट इज द रेमेडीज एंड हाउ कैन वी ओवरकम दिस टाइप ऑफ एरर। ओके नाउ लेट्स गो। सो व्हाट इज द ग्रॉस एरर?
सो दिस कैटेगरी बेसिकली टेक्स इनटू अकाउंट ह्यूमन ओवरसाइट, अदर मिस्टेक्स वाइल रीडिंग रिकॉर्डिंग्स एंड टेकिंग रीडिंग्स। ओके, तो ये क्या कहना चाह रहा है? ग्रॉस एरर का मीनिंग क्या है? ग्रॉस एरर का मीनिंग सिंपल है कि आपके कुछ पढ़ने में, कुछ रिकॉर्डिंग करने में, या तो फिर आप कुछ रीडिंग ले रहे हैं तो उसमें आपके कुछ एरर आ सकती है। ये मोस्ट कॉमन एरर होती है ह्यूमन की एरर में। इसको हम ग्रॉस एरर कहते हैं। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे हम कोई पर्सन है, कोई रीडिंग ले रहा है मीटर में, तो मीटर का जो रीडिंग ले रहा है तो उसने क्या किया कि मीटर का रीडिंग लेते वक्त उसने 23 को 28 पढ़ लिया। अब 28 तो उसने पढ़ लिया तो उसकी गलती हो गई। तो ये जो 5 पॉइंट्स का जो डिफरेंस आ रहा है, जो ये 5 पॉइंट का डिफरेंस आ रहा है, उसी को हम ग्रॉस एरर कहते हैं। ओके, अब आप बोलोगे कि सर ग्रॉस एरर के बारे में मैं समझ में आ गया, तो उसको अवॉइड करने के कोई तरीका कुछ कि हम उसको कैसे कम कर सकते हैं? तो हम दो तरीके से उसको कम कर सकते हैं। पहला तरीका क्या है कि हम प्रॉपर केयर करें। जब भी हम कोई रीडिंग ले रहे हैं, कुछ भी डेटा रिकॉर्ड कर रहे हैं, या तो कुछ डेटा लिख रहे हैं, तो हम प्रॉपर केयर करें। या तो फिर हम कोई कैलकुलेशन कर रहे हैं तो वो कैलकुलेशन हमारी एरर फ्री होनी चाहिए। मींस हम जो भी कैलकुलेशन कर रहे हैं वो एक्यूरेटली डन होनी चाहिए, तभी हम ग्रॉस एरर को हम कम कर सकते हैं या फिर मिटा सकते हैं। अब दूसरा तरीका क्या हो सकता है? दूसरा तरीका ये हो सकता है कि हम एक्सपेरिमेंट के जो नंबर है, मींस जो हम भी रीडिंग ले रहे हैं, वो रीडिंग हम एक से ज़्यादा लें। एक से ज़्यादा लेने पे क्या होगा कि हम उसका एवरेज लेके हम ग्रॉस एरर को रिड्यूस कर सकते हैं। ओके, तो ये दो तरीके थे ग्रॉस एरर को रिड्यूस करने के। नाउ सेकंड एरर इज सिस्टमैटिक एरर। सो व्हाट इज सिस्टमैटिक एरर? नाम से ही पता चल रहा है कि सम सिस्टम हैज एन एरर इज नोन एज द सिस्टमैटिक एरर। सो व्हाट इज सिस्टमैटिक एरर? सिस्टमैटिक एरर्स इज डिवाइडेड इनटू 3 पार्ट्स। फर्स्ट इज ऑब्जर्वेशनल एरर, सेकंड इज एनवायरमेंटल एरर, एंड थर्ड इज इंस्ट्रूमेंटल एरर। ओके, नाउ वी कैन टेक सम एग्जांपल्स एंड ऑफ ऑब्जर्वेशनल एरर, एनवायरमेंटल एरर एंड इंस्ट्रूमेंटल एरर। सो व्हाट इज एन ऑब्जर्वेशनल एरर? दिस एरर्स आर अराइज ड्यू टू एन इंडिविजुअल्स बायस, लैक ऑफ प्रॉपर सेटिंग ऑफ एपरेटस, और एन इंडिविजुअल्स केयरलेसनेस इन टेकिंग ऑब्जर्वेशन। सो ऑब्जर्वेशनल एरर सिस्टम में कब अराइज होती है? जब हम किसी इंडिविजुअल बायस, यानी हमारी कोई प्रॉब्लम हो, यानी ह्यूमन बीइंग की कोई प्रॉब्लम हो, एपरेटस जो हम यूज़ कर रहे हैं वो उसकी सेटिंग गलत तरीके से हुई हो, या फिर किसी पर्सन का रीडिंग लेने में, ऑब्जर्वेशन लेने में केयरलेसनेस हुई हो, तो तभी ऑब्जर्वेशनल एरर अराइज होती है। ये ऑब्जर्वेशनल एरर पैरेलेक्स एरर की वजह से भी होती है। सर अब ये पैरेलेक्स एरर क्या है? तो आइए पैरेलेक्स एरर के बारे में जानते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ ध्यान दीजिए, ये एक इमेज है जहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है सेंटर में रखा हुआ, तो
हम डिफरेंट डिफरेंट व्यू पॉइंट से, मीन्स दो व्यू पॉइंट से हम इस ऑब्जेक्ट को देखेंगे। और ये पीछे एक बैकग्राउंड दे रखा है, तो हमें व्यू पॉइंट ए पे, ए से देखेंगे जब हम, तो वो ऑब्जेक्ट हमें इस ब्लू वाली बैकग्राउंड पे दिखेगा। ठीक है, ये देखिए व्यू पॉइंट ए, जब हम उसे व्यू पॉइंट ए से देख रहे हैं तो हमें स्टार ब्लू स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, लेकिन जब हम उसे व्यू पॉइंट बी से देख रहे हैं तो हमें वो रेड बैकग्राउंड पे दिख रहा है। तो ऐसे ही हम व्यू पॉइंट को चेंज कर सकते, मीन्स व्यू पॉइंट हमारा अगर चेंज होता है तो हमारे ऑब्जर्वेशन में भी एरर आती है, तो उसी एरर को हम पैरेलेक्स एरर भी कहते हैं। ओके, सो अगर कुछ भी ऑब्जर्वेशनल एरर या फिर आपका ग्रॉस एरर हो गया, सिस्टमेटिक एरर हो गया, अगर कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आप हम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्वेश्चन कर सकते हैं। ओके, नाउ व्हाट इज एन एनवायरमेंटल एरर? व्हाट इज एन एनवायरमेंटल एरर? एनवायरमेंटल एरर क्या है? तो ये टाइप जो होता है एरर का, वो एक्सटर्नल कंडीशंस की वजह से होता है। अभी एक्सटर्नल कंडीशंस क्या है? या तो एक्सटर्नल कंडीशन कुछ भी हो सकता है, आपका वेदर हो सकता है, आपका टेम्परेचर हो सकता है, आपका प्रेशर हो सकता है, ह्यूमिडिटी हो सकती है, या फिर आपका एक्सटर्नल मैग्नेटिक सर्किट या एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड भी हो सकता है। ओके, तो ये एनवायरमेंटल एरर इसी कंडीशंस के कारण होती है सिस्टम में। अब उसके एग्जाम्पल आप बोलेंगे, सर एग्जाम्पल दीजिए, तो हम एग्जाम्पल भी दे देते हैं। आप नॉर्मली घर में थर्मोमीटर यूज करते हैं, ओके, तो उसमें होता है पारा, पारा मीन्स Hg। ओके, तो वो पारा होता है कि टेम्परेचर आपका, अगर नॉर्मल टेम्परेचर पे आप अगर उसे यूज करते हैं तो वो शरीर का जो टेम्परेचर होता है वो मेजर करके आपको देता है। लेकिन अगर उसी आप थर्मोमीटर को किसी ठंडी जगह पे, जहाँ पे काफ़ी माइनस में आपका टेम्परेचर हो, वहाँ पे ले जाते हैं तो आपका वो मेज़र नहीं कर सकता। तो वहाँ पे हम वे थर्मामीटर यूज़ नहीं कर सकते। और वो थर्मामीटर अगर आपका ठंडी में कुछ भी रीडिंग बताता है, कुछ भी रीडिंग, तो वो रीडिंग आपका गलत होगा। तो जो टेम्परेचर की वजह से जो एरर आई रीडिंग में, तो उसी को हम एनवायरमेंटल एरर कहते हैं। ओके, नाउ द थर्ड एरर इज इंस्ट्रूमेंटल एरर। सो व्हाट इज इंस्ट्रूमेंटल एरर? नाम से ही पता चल रहा है कि इंस्ट्रूमेंटल एरर क्या है। तो इंस्ट्रूमेंटल एरर अराइजेस ड्यू टू फॉल्टी कंस्ट्रक्शन एंड कैलिब्रेशन ऑफ द मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स। यानी किसी भी एरर को अराइज होने के लिए हम फॉल्टी कंस्ट्रक्शन होता है किसी इंस्ट्रूमेंट का, या कैलिब्रेशन में कुछ प्रॉब्लम होती है। तो जब भी कैलिब्रेशन या किसी फॉल्टी कंस्ट्रक्शन होता है किसी भी इंस्ट्रूमेंट का, तो मेजरमेंट में प्रॉब्लम आती है, तो जो एरर उसकी वजह से अराइज होती है, तो उसी को हम इंस्ट्रूमेंटल एरर कहते हैं। ओके, इस टाइप की एरर हिस्टेरिसिस के कारण भी होती है, फिर फ्रिक्शन के कारण भी होती है। ओके, सो इंस्ट्रूमेंटल एरर इज ऑल्सो अराइजेस ड्यू टू हिस्टेरिसिस ऑफ द इक्विपमेंट और ड्यू टू फ्रिक्शन। अब सर आप इसको कम करने का कोई तरीका, इसको हम कम कैसे कर सकते हैं? तो इसको कम करने का एक सिंपल तरीका है। अगर आप कुछ भी मिटी हुई रीडिंग्स स्केल पे होती है तो आप उस इंस्ट्रूमेंट से रीडिंग मत लीजिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि यह इंस्ट्रूमेंट खराब है तो आप वहाँ से रीडिंग मत लीजिए, तो ऑटोमेटिकली इंस्ट्रूमेंटल एरर आपकी कम हो जाएगी या तो फिर खत्म हो जाएगी। ओके, नाउ
The third most important error is random error. So random error is, what do you mean by the random errors? The random errors are those errors which occur irregularly or hence random. Random means randomly कुछ भी error हो सकती है. जैसे कि सर कोई एग्जांपल देकर बताइए. अब मशीन की लैब में, जैसे हम मशीन में कोई रीडिंग ले रहे हैं, मशीन की जैसे समझ लीजिए कि हम आरपीएम कंसीडर आरपीएम हम कैलकुलेट कर रहे हैं, तो हम जो एनालॉग मीटर आता है जिसे हम आरपीएम मीटर कहते हैं, तो वो मीटर हम शाफ्ट पे रखते हैं, ठीक है. अब किसी भी कारणवश अगर कोई भी जैसे मैकेनिकल वाइब्रेशन आता है, आपका वोल्टेज सप्लाई में चेंजेस आता है, तो मोटर की स्पीड जो होती है, मशीन की जो स्पीड होती है, वो कम ज़्यादा होती रहती है. तो वो कम ज़्यादा जो हो रही है, तो उसके कारण जो हमारी एरर आ रही है, उसके कारण जो हमारी एरर आ रही है, तो उसी को हम रैंडम एरर कहते हैं. ओके, सो यहाँ देखिए, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे किसी यहाँ पे लिया है कि व्हेन द सेम पर्सन रिपीट्स द सेम ऑब्जर्वेशन इट इज वेरी लाइकली दैट ही मे गेट डिफरेंट रीडिंग एवरी टाइम. तो जैसा मैंने कहा कि आप अगर मशीन में कुछ रीडिंग ले रहे हैं, कुछ मशीन में अगर आप रीडिंग ले रहे हैं, तो मशीन का रीडिंग जो है वो आपका अलग अलग टाइम पे अलग अलग हो सकता है. दूसरा एरर कुछ सर, दूसरा एग्जांपल कोई और, दूसरा एग्जांपल भी है. आप जैसे घर में आप वोल्टेज अगर मेज़र कर रहे हैं, घर पे अगर आप वोल्टेज मेज़र कर रहे हैं, तो वो वोल्टेज आपका अलग अलग टाइम पे अलग अलग आ रहा है. कभी आपका 240 आ रहा है, कभी आपका 243 आ रहा है, कभी आपका 250 आ रहा है, कभी आपका 245 आ रहा है. तो डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे आपका डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज के रीडिंग्स आ रहे हैं. तो ये जो एरर्स अकर हुई, ये जो एरर अकर हुई डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज लेने पे, तो उसी को हम रैंडम एरर कहते हैं. अब जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल है, आ जाइए एग्जांपल ले लेते हैं. कोई एक स्केल है, तो किसी चीज का हम मेजरमेंट ले रहे हैं यहाँ पे. ओके, तो किसी चीज का मेजरमेंट ले रहे हैं. अब यहाँ देखिए कि उसकी जो जीरो पे रखी है एक पॉइंट, और दूसरा सिरा यहाँ पे 25 और 26 के बीच में आ रहा है. ओके, तो ना तो ये 25 कहलाया जाएगा, ना तो ये 26 कहलाया जाएगा. ओके, तो हम रीडिंग क्या लेंगे? तो ये जो एरर आई रीडिंग के अंदर, इसी एरर को हम रैंडम एरर कहते हैं. ओके, सो अगर आपको स्टूडेंट आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है रैंडम एरर के बारे में, सो प्लीज कमेंट ऑन द कमेंट सेक्शन, मैं जरूर रिप्लाई करूंगा आपका. ओके, थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स.